ग्वालियर से नेक्स्ट कॉलर है रजनी, स्वागत है आपका। मैम हाँ जी बताइए। मुझे है ना बलगम की प्रॉब्लम है, छाती में बलगम जम जाता है। कब से दिक्कत है ये? ये 1 डेढ़ साल से, ये सर्दियों में हो जाता है। एज क्या है आपकी? 35 साल। ठीक है। रजनी देखिए, एक नुस्खा बना लें और इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। उन्नाब, अलसी, लिसोड़ा, ये तीनों चीज़ें 100-100 ग्राम लें। और आपके किचन में होती हैं पीपलें, जो एक 1.25 इंच की लंबी लंबी होती हैं पीपलें, आपको पता होगा या पूछ लीजिए किसी महिला से। गरम मसालों में पाई जाती हैं। इसको आप 30 ग्राम मिलाई, बाकी चीज़ें 100-100 ग्राम पाउडर बनाएं और 1 चम्मच सुबह खाली पेट यानी निहार मुँह लिया करें गर्म पानी से। और 2 खुराक तक ले सकते हैं एक दिन में, रात को सोते समय भी ले सकते हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो। यह आपकी रोग मुक्ति के लिए अच्छा नुस्खा है। 5 बार गर्म पानी पिया करें। और खाने में जो आप खाना बनाती हैं उसमें लहसुन, अदरक और जीरा ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। जैसे आप लोग इतना सा करते हैं ना, तो इतनी अदरक और इतना लहसुन और ज़ीरा भी थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल किया करें, तो आप लोगों को ये मर्ज़ ठीक होना मुमकिन है।